हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आप में से कुछ लोगों का सवाल होता है कि हमारा जो पेड़ है वो प्रीटी नहीं करता, पेड़ नहीं लिखता। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने बुजीज अपने ऑस्ट्रेलियन पैरट में पेड़ लगा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये मेरे दो पैरट्स है, एक मेल है और एक फीमेल। जो दूसरी तरफ बैठा हुआ है वो फीमेल है, इधर वाला मेल है। देखिए, ये एक दूसरे के साथ किसी प्रकार ये दाना भी चेंज करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पेड़ लगाया जाए। तो दोस्तों, पेड़ ना लगने की बड़ी वजह तीन है। एक ये, उनमें से अगर कोई बीमार हो, दूसरा वो एक्टिव ना हो, सुस्त हो, या तीसरा मेल ना हो। तो दोस्तों, यही तीन बड़ी वजह होती है कि अगर वो कोई बीमार है तो वो पेड़ नहीं लगाएंगे। अगर उनमें से कोई मेल या फीमेल नहीं है तो वो नहीं लगाएंगे पेड़। और अगर वो एक एक्टिव नहीं है, वो सुस्त रहते हैं तो भी वो नहीं लगाएंगे। तो दोस्तों देखिए, ये मेरे दो है और ये इस वक्त एक्टिव हालत पे है। तो दोस्तों, ये पेड़ लगा हुआ है, ये दाना देखो चेंज करते हैं, किसी भी करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप के अभी ऑस्ट्रेलियन पैरट में ऐसा कोई फॉल्ट है तो फिर आपका पेड़ नहीं लगेगा, आप न्यू बाय करें। तो दोस्तों चलो, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।